इंजन की ताकत से बाइक कैसे आगे बढ़ती है, चलिए देखते हैं। जब आप थ्रॉटल घुमाते हैं, इंजन का क्रैंकशाफ्ट घूमता है। ये फ्रंट स्प्रॉकेट को घुमाता है, जो चेन को लगातार खींचता है। चेन इंजन की ताकत को सीधे रियर स्प्रॉकेट तक ले जाती है। जैसे ही रियर स्प्रॉकेट घूमता है, व्हील घूमता है और बाइक आगे बढ़ती है। चेन का टेंशन बहुत जरूरी है। सही अलाइनमेंट से बाइक स्मूथ और सेफ चलती है। तो ये है तरीका जिससे मोटरसाइकिल की चेन आपकी बाइक को आगे बढ़ाती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना